को जमाई लेने के आदाब। जब छींक आए, छींक आने पर हाथ या कपड़े से चेहरे को ढांक ले। छींक की आवाज को दबा ले। छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहे। सुनने वाला यरहमुकल्लाहु कहकर छींकने वाले को दुआ दे। छींकने वाला यहदिकुमुल्लाहु पढ़े। जब जमाई आए तो अपना हाथ मुंह